हाँ स्टार्ट मारो। ठीक है, साउंड कितना कट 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 कर रहा है। सबको दिल से सलाम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ माँ मोटर से। ये गाड़ी है बोलेरो पिकअप BS6। ये गाड़ी स्टार्ट होता है, स्टार्ट होने के बाद साउंड कट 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 कर रहा है। तो 2-3 भैया ने चेक किया है, फिर भी नहीं हुआ। हम भी आया है, तो आज आया है बाहर, हम भी कोशिश करेंगे। सारा लाइट ऑफ हुआ, ये खाली माल फंक्शन चला है। अभी सेल्फ मारेंगे, सेल्फ मारो। स्टार्ट है गाड़ी। साउंड कितना कट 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 कर रहा है। स्टार्ट करेंगे, स्टार्ट सुना ही होगा कितना कट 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 कर रहा है, फिर बॉन हो गया। स्टार्ट इसके लगाया, इंडिया में गया है, उसके बाद किया महिंद्रा में गया है, महिंद्रा में गया है। डायग्नोस करेंगे इसका B6 MD1 डायग्नोस। हम लोग जाएंगे सिलेक्ट सिस्टम, इंजन इंस्ट्रूमेंट सिस्टम। अभी देखेंगे रेड डबल कोट। इसको फॉल्ट है 4 में क्या क्या बोल रहा है। फॉल्ट है पहले P0087 00। उसका मीनिंग क्या है। ये जो है ये रेल प्रेशर बनाता है। रेल प्रेशर मतलब तेल के प्रेशर जो है वही बनता है। हाँ वही बनाता है, वही बनता है ना जी। और P0088 उसमें वो पर नंबर से क्या बनता है। ये भी है, वही है, सेमी है, सेमी है, चारों ये सेमी है। चारों सेमी है। मतलब ये जो फ्यूल है, हाँ मेन फ्यूल सप्लाई देता है ये मोटर जो पंप है। हाँ, इससे फुल पंप बोलता है इसको। उसको मोटर भी बोलता है, हम लोग मोटर भी बोलता है। हाँ ये मोटर से बन के जाता है हाई प्रेशर पंप में। उसके बाद DRB होकर के। तो अभी हमारा बच्चा, अभी हम कैसे पता करें जे कौन सा पार्ट हमारा खराब है। ये नंबर में चार सामान होता है ये पार्ट नंबर में। अभी स्टेप बाय स्टेप चेक करेंगे। फिलहाल तो इसे पता नहीं चलेगा, पहले देखेंगे हम लोग। तो आप मोटर चेक किया है। मोटर सही है, मोटर ठीक है, मोटर ठीक है। हाई प्रेशर पंप भी ठीक है। हाई प्रेशर पंप चेक अभी किया 2 बाकी है, DRB और रेल प्रेशर। DRB चेक नहीं किया। नहीं किया। DRB क्या मतलब क्या है। DRB मतलब फ्यूल सर्विस, फुल सर्विस। मेटेलिक बल्ब फुल। वो उसका लाइन भी क्लियर है। उसका लाइन भी क्लियर है। हाँ, वायरिंग भी चेक किया है। वायरिंग भी देखते हैं। हाँ ठीक है, अभी स्टार्ट करके देखते हैं एक बार, इंजन का साउंड सुनता है। ऑन करो, स्टार्ट करो, तो स्टार्ट मारो। हाँ स्टार्ट मारो। ठीक है, साउंड कितना कट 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 कर रहा है। स्टार्ट हो गया, साउंड कट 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 कर रहा है। इंजन का साउंड सुना ही होगा आप लोग, कितना कट कट कर रहा है। तो अभी क्या चेक करेंगे। ये फ्यूल कंट्रोल इनवेट उसका जो लाइन है वो अभी चेक करेंगे, देखते हैं। किससे चेक करेंगे। ये बल्ब से, बल्ब का मदद से। हाँ जी। वायरिंग का फॉल्ट होने से ये बल्ब में दिखाई देगा, और सेंसर का फॉल्ट होने से बल्ब में दिखाई देगा। बल्ब में दिखाई देगा, जो भी सेंसर का जो भी वायरिंग, अगर कोई कट होगा, कोई शॉर्ट होगा, कोई जो भी हो, इसमें कंप्लीट वायरिंग का पता चलेगा। ये जो हम बल्ब में। अच्छा ठीक है, बल्ब लगाइए। लगा दिया बल्ब। लगा दिया, देखो अभी लगा दिया बल्ब। ये अभी इंजन ऑन करो। ये बल्ब जला है। हाँ जला है, तो ऑटोमेटिक ये कमती हो जाएगा। 2-3 मिनट रुकना पड़ेगा। नहीं पता चला, ऐसे पता चलेगा। ऐसे पता चला। तो बल्ब तो जला है, जलने से क्या आपको अभी क्या लग रहा है। तो ये वायरिंग सही है। अभी कमती होगा इसका वोल्टेज, जब कमती होगा तभी पता चलेगा। अभी क्या कमती होगी या क्या। हाँ जी। तो वायरिंग ठीक है। हाँ, वायरिंग का आपका कोई ब्रेक रुक नहीं है। नहीं है। तो वायरिंग टेस्ट हो गया। हाँ जी। तो आप क्या कौन सा स्टेप चेक करेंगे। अभी जो ये जो फ्यूल बनता है DRB, ये भी काम करता है। फुल मीटरिंग बल्ब का वायर चेक हो गया, इसलिए कट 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 कर रहा है, साउंड कर रहा है। ये फुल मीटरिंग इन बल्ब से साउंड का रिलेटिव है। हाँ रिलेटिव है। यही प्रेशर बनता है, 4 प्रेशर बनता है, 4 में से यही खराबी है, वो तीनों ठीक है। ठीक है, तो चेक किया है। अभी खोलेंगे।
अभी खुल रहा है और फुल ये फ्यूल कंट्रोल यूनिट बल्ब फुल कंट्रोलर यूनिक बल्ब ना। इसका एमआरपी कितना है? 6933। इतना पर अच्छा, खाली जो ये एक्स्ट्रा वाला जो बल्ब नहीं मिलता है, एक्स्ट्रा जो मिलता है। तीन वोल्ट का जो, वो एक्स्ट्रा नहीं मिलता है? मिलता है, फिलहाल नहीं है, ये सेट है, ये सेट लगाने से सही रहेगा हाँ, क्योंकि ये नया गाड़ी है नया BS6, गाड़ी है हाँ। इसीलिए। ये रिपेयरिंग होता है ना, नहीं होता है? ये रिपेयरिंग फिलहाल हम लोग नहीं किया है, हाँ नया सामान है, उसको लगा के दे सकते हैं। ठीक है, पैकेट खोल दीजिए, नया वाला निकाल दीजिए, नया वाला देखता है सेम है ना दूसरा है? ये सेम है, ये भी बॉस है, ये भी बॉस है। बॉस है ना, जेन्युइन है? जिन्होंने है, दोनों जेन्युइन है। मेड इन इंडिया F002। तो ये फुल मीटरिंग बल्ब से क्या क्या बीमारी आता है, कितना बीमार आता है ये सामान के लिए? ये सामान के लिए 4 बीमार आता है। 4 बीमार? हाँ। एक साउंड कट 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 कट, हाँ। और दूसरा स्टार्ट नहीं होगा, स्टार्ट नहीं होगा, और तीसरा चलते चलते बंद हो जाएगा, और दूसरा स्टॉप। चौथा मतलब रेस दे करके शोर देने से बंद हो जाएगा, और नहीं तो साउंड दोनों मार देगा। दोनों मार देगा। हाँ, ये मीटरिंग बल्ब से 4 बीमारी होता है ना? हाँ, 4 का अलग अलग है? अलग अलग है, चारों अलग अलग है, अलग अलग है। अभी तो डायरेक्ट ही निकल दिया, कट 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 के साउंड होता है। क्योंकि ये तेल का जो प्रेशर है, प्रेशर कंट्रोल कर नहीं सकता है ना, हाँ, इसलिए कट कट कर रहा है। कट कट कर रहा है। तो अभी नया लगाएंगे, अभी लगाएंगे, ये जेन्युइन है बहुत। सारा सामान फिटिंग हो गया है, ये पाइप जितना था सब लगा स्टार्ट हो गया है गाड़ी, स्टार्ट ठीक है अभी। पहले तो कट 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 कर रहा था, पहले और रेस ही नहीं होता था। अभी तो साउंड ठीक है, कट कट नहीं है, कोई लोडिंग नहीं है। पहले कितना ऑफ करो। ये गाड़ी का जो काम था वो काम सक्सेस हो गया। बेमर छोटा ही था, बड़ा नहीं था। बेमर ढूंढने में थोड़ा टाइम लगा, क्योंकि किसी को नुकसान नहीं होना चाहिए, पहले बेमर ढूंढ के निकलना है, बाद में काम करना है। तो ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और शेयर ज़रूर करना। आइए मिलता है नेक्स्ट वीडियो के लिए, थैंक यू।